दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो बहुत ही अच्छी है। यह लड़का शेडर मशीन में एक डॉल को डाल देता है और शेडर मशीन खींचने लगती है। ओ भाई साहब, कितनी बुरी तरीके से पूछ रही है। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो आपको कैसी लगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और इसे एक पूछ दी है भाई साहब। ओ भाई साहब।